इंडिया के दिल्ली में रहने वाले ऐसे दो भाई जो घायल बर्ड्स का इलाज करते हैं, लेकिन सोचने और समझने वाली बात ये है कि ये बर्ड्स आखिर घायल कैसे हो रही है। तो कांच से बनी मांझी की डोर बड़ी संख्या में बर्ड्स की जान ले रही है और इस समस्या का समाधान निकालने के लिए दिल्ली सरकार ने 2017 में इस मांझे के बिजनेस पर रोक लगा दी थी, लेकिन अब भी इसे खरीदा और बेचा जा रहा है। इस तेज धागे के सामने इन मासूमों का कोई बस नहीं चलता है और अगर डेली रेशियो की माने तो रोजाना 7 से 10 बर्ड्स घायल होती है। तो दोस्तों, रोजाना आप इस इलीगल काम से जाने अनजाने में किसी बेजुबान को तकलीफ दे रहे हैं।